खाने वाले हूँ ये वाला बिस्किट, जो भी चिप्स भी और बिस्किट भी देखते इसका टेस्ट कैसा है, मुझे मार्केट से लेकर आऊँ। पूरा रेड लग रहा है ये, देख सकते हो पूरा रेड लग रहा है। इसका टेस्ट मुझे बिस्किट ही लग रहा है, मतलब चीज़ वाला फ्लेवर है, मसाला फ्लेवर है। मैं ज़रूर करती हूँ। बहुत यम्मी है ना, मैं इतना यम्मी है ना, मैं वो मसाला चट कर देती हूँ। बहुत यम्मी है। आप लोग ये बिल्कुल ट्राई करना, बिल्कुल बहुत यम्मी, बहुत 5 का भी आता है 10 का भी आता है, प्लीज ट्राई करना। और आपको बोलना पड़ेगा कि आप खुद कर दोगे, लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दोगे ना खुद से। मैंने तो बोलते थे फिर भी, पर फिर भी कर देना प्लीज। आप लोग को मैंने अब जितना भी तो मैं टारगेट नहीं रखूंगी, आप लोग का मन से सब कुछ चलेगा। कमेंट मत करना कुछ, आप लोग सोच रहे हो बीच बीच में मैं रोक क्यों दी हूँ, इसको चिबाना ना इतना भी लग रहा है ना, मसाला थोड़ा बहुत खत्म कर दिया। 6 पीसेस है मेरे। क्या बोलूं मैं आपको, जो है ना ये आपको 5 में 6 पीसेस मिलेंगे, 10 में आपको टोटल 10 पीस ही मिलेंगे। 5 में 6 पीस तो एक ज़्यादा, 10 में 10 पीस मिलता है, खाना पड़ता है। जो भी बोलो, ये बिस्किट चिप्स है ना बहुत यम्मी है, टू मच यम्मी है। मैंने पानी लेकर आया, सरक गया था बोलते बोलते। बहुत यम्मी है बहुत। मस्त हम तो वो चॉकलेट है, इसके साथ मिक्स करके खाने में कैसा लगेगा तो नेक्स्ट वीडियो में ट्राई करेंगे। गाइस खुशी मुस्कान सो ना, वन विद खुशी मुस्कान सो मैं नहीं बना पा रही हूँ क्योंकि हमारे 300 सब्सक्राइब भी होते। खुशी मुस्कान सो में मैं मुस्कान बोल रही हूँ, उसमें से मैं परमिला देवी में भी वीडियो बनाती हूँ, मैं खुशी मुस्कान की ग्रुप वो क्या है ना, मैं मुस्कान ही हूँ। क्या मेरे पापा का फ़ोन से हम लोग बनाते हैं, पापा का फ़ोन का यूट्यूब चल नहीं रहा था तो इसलिए हम लोग ने बनाना बंद कर दिया, जब बना रहे तो हो नहीं रहा है, इसलिए मैंने परमिला डाउट से बनाया। तो प्लीज़ आप लोग मुझे सपोर्ट करो प्लीज़। इसमें
43 सब्सक्राइबर ना, अब फिर 300 कर दो ना ऐसे वाला। वीडियो में भी लाइक चाहिए 1K वाला, 137 और 100। रद्दिका और राजस्व को भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सबको बोलिए सब्सक्राइब करने दोस्तों को। और डेमन रौनक शो को भी बोलिए, सबको बोलिए लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सबको अपने फ्रेंड को बोलिए, जैसे मैंने बोला वैसे ही सब्सक्राइब कर देने को, लाइक कर देने। प्लीज़ गाइस कर दो, हम लोग आपके लिए इतना कुछ करते हैं, हम लोग छोटे छोटे हम लोग इतना कुछ करते हैं, प्लीज़ कर दो। कुछ बना भी सकते हैं। पूरा पैनकेक की तरह लुक आ रहा है, पैनकेक की तरह लुक आ रहा है। हमारा एक न्यू फ्रिज है, उसका भी हम लोग वीडियो बनाएंगे, शॉर्ट वीडियो पर मिले देख रहा हूँ मैंने 20 से तो रही टूट ही गया। कैसे तो मुझे पता। तीन पीसेस बचे हैं। जितने कोई वीडियो देख रहा है लाइक कर लो। एक, दो, तीन। विश्वास नहीं हो रहा है, एक बोलो 3 कलर दिखाती हूँ। ये घाटना, ये 2 घाटना, ये 3 घाटना। गाइस আমি বাঙালিতে বলছি যে আমার একটা শর্ট ভিডিওকে ছি করে এমনি করেছিল, ওকে আমি কিছু বলিনি, কিন্তু आप लोग प्लीज मत कीजिएगा। ওদের को করতে দেবে, তোমরা কিছু করবে না আমাদের কমেন্ট, প্লিজ গাইস প্লিজ। एक बार मैं कौन माशा बना इसने छीची लिखा था बंगाली पे, तो मैंने भी बंगाली बोल दिया। এমনি কিছু করবে না প্লিজ। তোমাদের ভিডিওটা কি ছিছি তোমাকে দুবার দেখে ভালো লাগবে না? তাহলে আমাদের কেন করছো? বাচ্চা মানুষ হয়তো এমনি ভুল হতে থাকবে, পাই না আমি কোনে করছিলাম, মুখে মাখিয়ে বসছিলাম, আমাকে জয় বাংলা হয়েছিল, এই জন্য চোখটা খারাপ লাগছিল, তার জন্য তুমি আমাকে ছিচি করলে। मैं आप लोगों को नहीं कर रही हूँ, बंगाली लोगों को कर रही हूँ। क्रंची आवाज सुनो, साउंड। Done. तो गाइस आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना, मेरे दोस्तों के संग भी शेयर करना। इस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तक के लिए बाय बाय।